3 दिन जाए नाही निस्तार उपांतरु उपकूल सबुठी प्रबल काचिब 12 घंटारे अवपात 31 जाए प्रबल बर्षिब आसुची बड़ लघुचाप आज सारा राज्य प्रबल वर्षा मौसुमी पुणी सक्रिय होइथिबा बेले एहार प्रभावरे विभिन्न जिल्लारे वर्षा जारी रहिछि। आज पश्चिमरु उत्तर उपकूल और आभ्यंतरीण ओडिशार अनेक स्थानरे प्रबलरु अति प्रबल वर्षा नहीं आंचलिक पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान करिछि। आज सकाळ 8:30 पर्यंत केन्दुझर और मयूरभंज जिल्ला पाई ऑरेंज वार्निंग एवं सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा संबलपुर देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल रायगड़ा कटक खोर्धा पुरी जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा जाजपुर भद्रक बालेश्वर जिल्ला पाई येलो वार्निंग जारी होइछि। तेबे आज वर्षार परिमाण आहुरी वृद्धि पाइबो। अनुगुल ढेंकानाल केन्दुझर और कटक जिल्ला पाई ऑरेंज वार्निंग जारी होइछि। पुरी जिल्ला समेत राज्यर विभिन्न स्थानरे वर्षा संभावना रहिछि। झड़ वर्षा नहीं आसंताकाली पाई 16 जिल्ला को येलो वार्निंग जारी होइछि। उपकूल समेत उत्तर एवं पश्चिम ओडिशा रे वर्षा संभावना रहिछि। आसंता 31 तारीख पर्यंत वर्षा जारी रहिबो बोली आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पूर्वानुमान करिछि। लघुचाप प्रभाव रे आसंता 28 तारीख पर्यंत राज्य रे प्रबलरु अति प्रबल वर्षा संभावना अछि। विशेषकर उत्तर और पश्चिम ओडिशा रे अधिक वर्षा होई पारे। एहासह उपकूल एवं संलग्न केतेक जिल्लारे भी प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना जारी करा जाइछि। महानदी अववाहिकारे वर्षिब पाणीपाग विभाग पूर्वानुमानरु जणा पड़िछि। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर एवं पार्श्ववर्ती पश्चिमबंग उपरे लघुचाप रहिछि। एहा प्रभावरे ओडिशारे वर्षा लागि रहिछि। वर्षा परिमाण क्रमशः बढ़िबो। शनिवार रातिरु रविवार सकाळ सुद्धा उत्तर और उपकूल ओडिशारे प्रबलरु अति प्रबल वर्षा होई पारे। एहाबाद उत्तर पश्चिम और केन्द्रीय ओडिशार विभिन्न जिल्लारे प्रबल वर्षा संभावना अछि। तेबे रविवार राज्यर अधिकांश स्थानरे वर्षा होई पारे। केन्दुझर जिल्लार स्थाने स्थाने प्रबलरु अति प्रबल वर्षा आशंका थिबारु एनै रेड अलर्ट जारी करिछि पाणीपाग विभाग। जाजपुर कटक सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा बरगढ़ संबलपुर देवगढ़ अनुगुल ढेंकानाल और मयूरभंज जिल्लार गोटिए किंबा दुईटी स्थानरे प्रबलरु प्रबलतर वर्षा संभावना नहीं ऑरेंज वार्निंग जारी होइछि। बालेश्वर भद्रक जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा सुवर्णपुर बौद्ध नुआपड़ा बलांगीर कलाहांडी कंधमाल पुरी खोर्धा और नयागढ़ जिल्लार गोटिए दुईटी स्थानरे प्रबल वर्षा होई पारे। 27 और 28 तारीखरे भी प्रबलरु अति प्रबल वर्षा हेबो। 29 रु वर्षा परिमाण कमी पारे तथापि विभिन्न स्थानरे प्रबल वर्षा लागि रहिबो। शिक्षा और अनुसंधान सोआ विश्वविद्यालय परिचालित परिवेश और जलवायु केन्द्र सीसी निर्देशक डॉक्टर शरत चंद्र साहू कहिसंती जे लघुचाप आहुरी घनीभूत होई पारे। एहा प्रभावरे 27 तारीख पर्यंत वर्षा अधिक रहिबो। विशेषकर उत्तर और पश्चिम ओडिशा रे एहार प्रभाव बेसी रहिबो। ओडिशा सह छत्तीसगढ़ रे भी प्रबल वर्षा हेबो। तेणु महानदीर उभय उपरमुंड और तलमुंडरे अधिक वर्षा संभावना थिबा डॉक्टर साहू आकलन करिसंती।